बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पाकिस्तान 24 न्यूज़। बेनज़ीर इनकम स्प्रेड प्रोग्राम की जानिब से जारी की जाने वाली नई पेमेंट्स के नए हफ्ते का आगाज़ हो गया है और अल्लाह के फजल से तमाम तर ख़वातीन को पेमेंट्स मिलने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। को बहुत सारे इलाकों में सैलाब होने की वजह से वहाँ की जो पेमेंट्स हैं उनमें डिले हो रहा है। कुछ देर उन ख़वातीन को इंतज़ार करना पड़ेगा जिन अज़ला में इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है। वहाँ पे बेनज़ीर इनकम स्प्रेड प्रोग्राम की जानिब से मिलने वाली जो पेमेंट है, इमदाद है, वो अभी आपको नहीं मिल पाएगी। लेकिन याद रखें कि उन इलाकों में जैसे ही पेमेंट का सिलसिला शुरू किया जाएगा तो आपको मज़ीद 30,000 रुपये इमदादी पैकेज भी दिया जाएगा और उसके साथ आपकी 13,500 रुपये की पेमेंट और बच्चों के वज़ाइफ भी आपको दिए जाएंगे। इस बार उम्मीद की जा रही है कि बेनज़ीर प्रोग्राम की जानिब से आपको 50,000 रुपये तक की इमदाद दी जाएगी, जो कि आप सैलाब वाले इलाकों के लोगों के लिए होगी। तमाम तर तफसीलात आज आपके साथ शेयर करते हैं और 8171 वेब पोर्टल के ज़रिए से क्या आप अपने 30,000 रुपये की पेमेंट भी चेक कर सकते हैं या नहीं, और ये 30,000 रुपये की जो पेमेंट होगी वो भी आपके कफालत में अकाउंट में आएगी या कि अलग अकाउंट में आएगी, इसके बारे में भी आपको आगाह करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, चैनल की वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करके वीडियो को लाइक भी कर दें ताकि आने वाली जितनी नई से नई मालूमात हैं वो आप तक बआसानी पहुंचें और आप उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, तो सबसे पहले आपको बताते चलें कि इस वक्त बेनज़ीर इनकम स्प्रेड प्रोग्राम की जानिब से सितंबर किस्त का बाकायदा आगाज़ तो कर दिया गया है, लेकिन ये किस्त सिर्फ उन ज़िला में जारी है जो कि सुबह सिंध के 4 से 5 ज़िला हैं और उसके बाद सुबह खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के 4 से 5 ज़िला हैं। इन 15 ज़िला में इस वक्त किस्त का सिलसिला शुरू किया गया है। इसमें जो सिंध के ज़िला हैं इसमें सखर, हैदराबाद, दादू, कराची के 2 ज़िला शामिल हैं और इसके बाद बलोचिस्तान से किला सैफुल्ला, क्वेटा, लोरालाई, पशीन और किला अब्दुल्ला शामिल हैं। इसके साथ साथ सुबह खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीरिस्तान के दोनों ज़िला शामिल हैं और इसी तरह से पेशावर, डेरा इस्माइल खान का ज़िला भी शामिल कर लिया गया। इसी तरह से तकरीबन 15 ज़िला ऐसे हैं जिनमें बेनज़ीर इनकम स्प्रेड प्रोग्राम की पेमेंट आज से शुरू होने जा रही है और इन सब ख़वातीन को पैसे मिलने जा रहे हैं जिन ख़वातीन ने अपना न्यू सर्वे भी 8-9 महीने से करवा रखा था और उनका PMT स्कोर भी 32 से नीचे था। लेकिन याद रखिए कि जो ख़वातीन भी अपना न्यू सर्वे करवा चुकी हैं या अभी अपनी पेमेंट्स लेने के लिए जा रही हैं, तो अगर उन्होंने अपना डायनेमिक सर्वे कुछ अर्सा पहले करवाया था और डायनेमिक सर्वे करवाने के बाद उनकी ये पहली पेमेंट है या फिर आप वैसे न्यू सर्वे करवाए और आपकी पहली पेमेंट है, तो आपने 8171 से अपना स्टेटस लाजमी चेक कर लेना है, क्योंकि डायनेमिक सर्वे करवाने के बाद बहुत सारी ख़वातीन को इस प्रोग्राम से नाअहल कर दिया गया है और इसी तरह से बहुत सारी ऐसी ख़वातीन भी हैं जिन ख़वातीन को डायनेमिक सर्वे के अलावा न्यू सर्वे करवाने के बाद भी जांच पड़ताल करने के बाद नाअहल कर दिया गया है। लेकिन जिन ख़वातीन को अहल किया गया है वो भी अपनी 8171 वेब पोर्टल के ज़रिए से अहलियत चेक कर सकती हैं और जो नाअहल हुई हैं वो भी 8171 वेब पोर्टल के ज़रिए से अपनी नाअहली भी चेक कर सकती हैं कि उनकी नाअहली किस वजह से की गई है। मज़ीद अगर आप तफसील से मालूमात चेक करना चाहते हैं तो आप वैलिडेशन पोर्टल का इस्तेमाल कीजिए। वैलिडेशन पोर्टल के ज़रिए से तमाम ख़वातीन का डाटा बिल्कुल अपडेट हो के उन्हें उन तक पहुँच जाएगा। इसके बाद अगर बात की जाए कि कौन कौन सी ख़वातीन हैं जिनको 30,000 रुपये इजाफी तौर पर मिलने जा रहे हैं और क्या वो कफालत पेमेंट के साथ ही मिलेंगे या अलग से मिलेंगे, तो नाज़रीन मोहतरम वो तमाम ख़वातीन जिनका ताल्लुक़ सैलाबी इलाकों से है जहाँ पे इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है, सैलाब आया हुआ है, तो उन इलाकों की ख़वातीन के लिए डॉक्टर रुबीना खालिद साहिबा की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि वो स्ट्रेटजी बना रहे हैं। जल्द अज जल्द उन्हें खुशखबरी सुनाई जाएगी कि उन ख़वातीन को 30,000 रुपये इमदाद दी जाएगी अलग तौर पर, जो कि सैलाब ज़दगान के तौर पर होगी और इसके अलावा उन ख़वातीन के लिए 13,500 रुपये की रकम का आगाज़ भी किया जाएगा और साथ ही बच्चों के वज़ाइफ भी उन्हें दिए जाएंगे। इसी तरह से 50,000 रुपये तक की इमदाद उन ख़वातीन को पहुँचाई जाएगी ताकि वो सैलाबी सूरत हाल की वजह से जो उनकी परेशानी है उसका अज़ाला कर सकें। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि जो ख़वातीन इस वक्त सैलाबी इलाकों से ताल्लुक़ रखती हैं
تو ان خواتین سے التماس ہے کہ وہ ابھی کبھی کسی بھی وقت بے نظیر پروگرام کی بنائی گئی ریٹیلر شاپ یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس کا وزٹ بالکل نہ کریں۔ اس وقت آپ کے علاقوں میں پیمنٹ کا اجرا نہیں کیا جا رہا، اس کی وجہ صرف سیلاب ہے۔ جیسے ہی سیلاب ختم ہوگا، حالات نارمل ہوں گے، تو ہر ضلع میں پیمنٹس کا سلسلہ شروع کر دیا جائے گا۔ اور یہ چیز واضح کر لیں کہ اگر آپ کو یہ گورنمنٹ کی جانب سے کچھ ہی دنوں کے اندر اعلان کر دیا جاتا ہے کہ 30,000 روپے دیے جا رہے ہیں، تو پھر آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں جانا پڑے گا اور وہاں جا کر اپنا شناختی کارڈ ساتھ لے کر جائیں گے اور اپنا اندراج کروانا پڑے گا کہ آپ بھی سیلاب زدگان میں شامل ہیں، تو آپ کو امداد دی جائے۔ لیکن یاد رکھیں کہ جب تک گورنمنٹ کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن تو جاری ہو چکا ہے، لیکن اس کا اعلان نہیں کیا جاتا اور اس کا مکمل طریقہ کار وضع نہیں کیا جاتا کہ کیا آپ کو وہاں پہ آنا پڑے گا بے نظیر پروگرام کے آفس میں یا کہ ڈائریکٹ ہی آپ کو یہ امداد ٹرانسفر کر دی جائے گی، تب تک آپ نے بے نظیر پروگرام کے آفس میں نہیں جانا۔ یاد رکھیں کہ ہم جب بھی کوئی بھی خبر نشر کرتے ہیں تو اس میں ہماری سب سے پہلی ترجیح ہوتی ہے کہ کوئی بھی خاتون ہماری وجہ سے پریشانی کا شکار نہ ہو، کسی بھی خاتون کو ہماری وجہ سے پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس لیے ہم آپ کو بار بار اس چیز کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں کہ جب بھی آپ نے معلومات سننی ہے، ایک تو معلومات پوری سنا کریں، آخر تک سنا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو اہم ہے وہ یہ کہ جو حفاظتی میجرز ہیں ان کا خاص خیال رکھا کریں۔ جب تک ہم آپ کو یہ نہ کہہ دیں کہ ابھی فوری طور پر آفس میں جا کر اپنے پیسے وصول کریں یا اپنی معلومات دیں یا اپنا سروے کروائیں، تب تک آپ نے آفس تک نہیں جانا ہوتا، نہ ہی اپنی پریشانی لینی ہوتی ہے۔ اب اگر بات کی جائے کہ 81 قطر ویب پورٹل جن خواتین کا ابھی تک لاگ ان نہیں ہو رہا، تو ان خواتین سے التماس ہے کہ اپنا شناختی کارڈ چیک کریں کہ آپ کے شناختی کارڈ کی ڈیٹ ختم تو نہیں ہو چکی۔ اگر آپ کے شناختی کارڈ کی ڈیٹ ختم نہیں ہوئی تو آپ یہ چیز بھی چیک کر لیں کہ آپ کے پاس جو آپ نے رجسٹر سم رکھی ہوئی ہے بے نظیر پروگرام میں، وہ استعمال میں ہے یا نہیں ہے۔ اگر آپ کی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹرڈ سم استعمال میں نہیں ہوگی تو اس صورت میں بھی آپ کا جو 81 قطر ویب پورٹل ہے وہ لاگ ان نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ 81 قطر ویب پورٹل کو لاگ ان کرنے کے لیے کیپچا بھی لازمی ہے، لہٰذا آپ نے اپنے درست کیپچا کا استعمال بھی لازمی یقینی بنانا ہے۔ اگر آپ کیپچا 2 سے 3 بار غلط لگا دیتے ہیں تو اس صورت میں بھی آپ کا 81 قطر ویب پورٹل بلاک ہو جائے گا اور پورا 1 مہینہ آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ یہ تو تھیں 81 قطر ویب پورٹل کے بارے میں اور نئی آنے والی پیمنٹ کے بارے میں اہم معلومات۔ اب آپ کو یہ بھی کلیئر کر دیں کہ جن خواتین نے 30 جون سے پہلے اپنا نیو سروے کروا لیا ہے تو وہ خواتین بھی 81 قطر ویب پورٹل کا لازمی استعمال کریں، کیونکہ جلد از جلد ہی ان خواتین کو بھی اس پروگرام میں ایڈ کیا جا رہا ہے اور ان کی جو پیمنٹ ہے وہ بھی ان کے اکاؤنٹ میں منتقل ہونے والی ہے۔ آج تک کی معلومات میں اتنا ہی۔ نئی معلومات کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، تب تک کے لیے رب راکھا۔